أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير وتعز من تشاء الخير إنك على كل شيء قدير. صدق الله العظيم. آغاز ہے مالک کل جہاں کے نام سے، اور سلامتی ہو ذوات مقدسہ پر. معراج ادب ختمی مرتبت حضور پر نور حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے لیے درود و سلام ان کی آل پاک پر اور ان کے محفوظ خانوادے پر اور جانثار صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی خدمت میں زانوئے ادب طے کرتا ہوں. یقیناً وہ مثل ستارہ ہمارے لیے مشعل راہ ہے. میں سلام پیش کرتا ہوں ان تمام اولیاء کرام کو جا بجا قرآز پر صاحبان مزار اور روضہ کی حیثیت سے فیض عام جاری کیے ہوئے، سعادت کے ان تمام سلسلوں پر ہزاروں لاکھوں سلام. میں ہوں آپ کا میزبان آغاز شیرازی، اور آپ دیکھ رہے ہیں آغاز سحر. یہ وہ نشست ہے جس پہ ہم اے ٹی وی کی سکرین کے ذریعے آپ سے ربط قائم کرتے ہیں، اور علماء کرام، دانشور اور اساتذہ کرام کو بلا کر ان کے ذریعے سے کچھ علم کی گتھیوں کو سلجھانے کی کوشش کرتے ہیں. یہ ایک مختصر نشست جس میں ہم اپنے دامن میں وہ موتی سموتے ہیں جو آپ کے لیے ہیں. میں آپ کی یہاں پر نمائندگی کرتا ہوں اور سوال پوچھتا ہوں. سائل بن کر جب سوال پوچھتا ہوں تو پھر تشفی ملتی ہے. آج جس موضوع کو ہم نے موضوع سخن قرار دیا ہے وہ نہایت اہم ہے. رمضان المبارک کی ان ساعتوں کی آمد سے قبل ہم اشتیاق رکھتے ہیں کہ یہ جلد آئیں، اور جب یہ ساعتیں آہستہ آہستہ دم بدم آگے بڑھتی ہیں تو پھر یہ رخصت کی جانب بڑھتی ہے. پھر ہمیں احساس ہوتا ہے کہ جب یہ رخصت ہو جائے گی تو پھر ہم رنجیدہ ہو جائیں گے. پھر ایک برس کے بعد نہ جانے کس کو یہ موقع میسر آئے کہ وہ حیات پائے اور پھر اگلا رمضان دیکھے. لیکن ماہ مبارک کا مستقل ایک سبق ہے جو ہم تک پہنچتا ہے. اس کے اسباق کو دیکھنا ہوگا کہ وہ ہمیں پیغام کیا دیتا ہے. ساتھ ہی ساتھ جب رمضان کی رخصت کے بعد ہم اپنی زندگیوں پر ایک طائرانہ نگاہ ڈالتے ہیں تو ہمیں یہ معلوم کرنا ہوگا کہ آج ہماری زندگی میں ماہ مبارکہ کے بعد کیا فرق آیا ہے، ہم نے اس کے اثرات کیا دیکھے اپنی زندگی میں. چنانچہ اس انتہائی اہم موضوع پر گفتگو کرنے کے لیے ہمارے ساتھ ایک ایسے عالم دین موجود ہیں جن کے لیے میں بارہا کہتا ہوں کہ انہیں بات کرنے کا وہ سلیقہ آتا ہے کہ وہ نوجوانوں کو اپنی جانب مخاطب کرنے کا ہنر جانتے ہیں. وہ اپنی آواز اور اپنی ارتعاش کے ذریعے سے، سماعتوں کے ذریعے ذہن دل میں جگہ بناتے ہیں. ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے انتہائی اچھے اور شاندار دوست مفتی محمد خرم اقبال رحمانی صاحب. آپ کا بہت بہت شکریہ. آپ خطیب ہیں
हनफिया आलम की जामा मस्जिद के और फिर दारुल अफ्ता में बरसा बरस से फतवा दे रही हैं और लोगों की इस्लाह का ज़रिया बन रहे हैं। अब उसके साथ हमारे साथ मौजूद हैं असद अयूब। असद अयूब, आप असद भी हैं, आप अयूब भी हैं और आप इंतहाई महबूब हैं हम सब के लिए, इसलिए कि आप महबूब दावर की तारीफ में, तौसीफ में सना करते हैं। आप हमारे साथ मौजूद हैं, आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन कराम, अब इस इंतहाई अहम मौजू पर जब हम सवाल का सिलसिला शुरू करते हैं तो मैं मुफ्ती साहब आपसे चाहूँगा कि सबसे पहले तो बुनियादी तौर पर हमारी उस कैफियत में आप यकीनन उसमें शरीक हैं कि जब माह मुबारक आता है तो हम बहुत खुशी महसूस करते हैं कि अपने साथ बरकत व फयूज़ लेकर आ रहा, लेकिन जब ये रुखसत होता है तो एक नोहा कहने को जी चाहता है कि न जाने हमें ये मौका फिर मैसर आएगा या नहीं आएगा। वो क़याम करना, वो अज़कार की महफ़िलें, वो तस्बीह, फिर उसके बाद फिर वो रोज़ा रखना और सहर से लेके अफ्तार तक ये जो तकवा इख्तियार करने की एक कोशिश और काविश है, इसके बाद न जाने ये मौका मिलता है या नहीं। लेकिन सवाल ये है कि ये पैगाम क्या है रमज़ान का, माह मुबारक का बुनियादी पैगाम क्या है, इसका हासिल क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम, अम्मा बाद। यकीनन ये जो घड़ियां हैं, ये जो लम्हात हैं, ये अहले ईमान के लिए और माह रमज़ान शरीफ से मोहब्बत करने वालों के लिए दुख की घड़ियां हैं और ये एक तरह से ईमान की हरारत और ईमान की कैफियत है। देखें आगा भाई, जब रमज़ान शरीफ का आगाज़ हुआ ना तो नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने सहाबे कराम की एक नशिस्त बुलाई और हज़रत सलमान फ़ारसी रदी अल्लाह तआला अन्हु उस हदीस के रावी हैं। अक्सर फरमाते हैं कि हुज़ूर अलैहिस्सलाम ने सहाबों के खुतबा दिया बाकायदा रमज़ान के आगाज़ से पहले शाबान के आखिरी दिनों में। वो खुतबा इतना शानदार है जिससे आप ये समझेंगे हमें पैगाम रमज़ान मिल जाता है। वाह, यानी हमें ये पता चल जाता है कि आखिर ये माह रमज़ान क्यों आ रहा है, ये वो बता रहा है जिसके सदक़े में माह रमज़ान हमको। क्या बात है, माशाल्लाह। नबी करीम रऊफुर रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा को फरमाया कि लोगों भाई, तुम पर एक ऐसा महीना साया फिगन होने वाला है जिसमें अल्लाह सुबहानहु व तआला अपने बंदों पर नज़र रहमत फरमाता है। इसका पहला अशरा रहमत है, दूसरा मगफिरत है, तीसरा जहन्नुम से आज़ादी है। और लोगों, इस महीने के रोज़े अल्लाह ने तुम पर फ़र्ज़ किए ताकि तुम परहेजगार बन जाओ। फिर फरमाया कि अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इस महीने को माह सब्र बनाया है, यानी ये पूरा महीना मुसलमान की प्रैक्टिस का महीना है। एक मुसलमान को प्रैक्टिकली कैसा होना चाहिए उसकी तरबियत के लिए एक माहौल खुद खालिक कायनात ने पैदा कर दिया है। यानी हुक्म जो उमूमी हुक्म है वो तो साल भर के लिए मौजूद, तमाम हयात के लिए मौजूद, लेकिन ये महीना जो है वो खास इसलिए कि इसके अंदर मश्क पे मश्क है, मश्क पे मश्क है, बिल्कुल। फिर हुज़ूर ने फरमाया कि ये महीना सब्र का है, ये महीना मुवासात का, गमख्वारी का महीना है और इस महीने में अल्लाह सुबहाना व ताला मोमिन का रिस्क बढ़ा देता है। अगर कोई शख्स किसी का रोज़ा इफ्तार करवाए तो अल्लाह सुबहाना व ताला उस रोज़ा इफ्तार करवाने वाले के तमाम गुनाहों को माफ़ फरमा देता है, जहन्नुम से आज़ादी अता फरमा देता है और रोज़ा इफ्तार करवाने वाले को भी उतना ही सवाब मिलता है जितना रोज़ा रखने वाले को। क्या बात। तो फिर किसी के जहन में आता है शायद उसका सवाब कम करके मुझे दिया जाएगा, नहीं उसका सवाब कम नहीं होगा, उसको तो उसकी इबादत का अदर मिल रहा है, तो फिर इफ्तार कराने वाले को कहाँ से मिल रहा है? कहा ये खुदा का फजल है जिसको। ये माह रमज़ान इतनी रहमतों और बरकतों का महीना, तो सहाबा ने की हुजूर हर किसी के पास इतना माल नहीं होता कि रोज़ा इफ्तार करवा सके, तो या रसूल हम तो इससे महरूम ना हो जाएं कहीं। सरकार ने फरमा ये जो मैंने फजीलत बयान की, जहन्नुम से आज़ादी, ये सवाब, ये बख्शिश व मगफिरत के परवाने, ये तो उसको मिलेगा जो एक घूंट पानी से किसी का रोज़ा इफ्तार करवा दे, एक घूंट दूध से किसी का रोज़ा इफ्तार करवा दे। एहतमाम शर्त नहीं है उसके लिए, माल व असबाब शर्त नहीं है, वो नीयत खालिसा कि आपने उसके इफ्तार करना, स्प्रिट पैदा करनी है, स्प्रिट के लाजमी नहीं कि बहुत ज्यादा माल हो तो मैं इफ्तार कर। ये भी हो सकता है कि एक खजूर मेरे पास है तो आधी तोड़ के अपने भाई के साथ शेयर कर लूं। ये मुवासात का महीना, ये प्रैक्टिस है, ये रमज़ान का वो पैगाम जो सरकार ने हमको बताया कि आ इसलिए रहा है कि हम ये सब चीज़ें सीखें, केयरिंग भी सीखें, शेयरिंग भी सीखें, लोगों का ख्याल करना सीखें। तो हुज़ूर ने फरमाया ये तो एक खजूर भी किसी को खिला दोगे तो अल्लाह ताला इतना नवाजेगा। क्या बात। अगर किसी ने पेट भर कर किसी को खिला दिया तो फिर तो अल्लाह सुबहानहु व ताला इन तमाम फजाइल के साथ एक और नेमत ये अता फरमाएगा कि रोज़े हशर जब सबकी ज़बानें प्यास से बाहर आ रही होंगी ना,
अल्लाह उसे मेरे हौज़े कोसर से एक ऐसा जाम पिलाएगा कि वो फिर ऐसा सैराब होगा कि जन्नत में दाखिल होने तक दोबारा प्यास ही उसे नहीं लगेगी। वाह वाह मुफ्ती साहब, क्या खूबसूरत आपने जुमला अदा किया कि जिससे ये वाज़े हो गया कि हौज़े कोसर तक रसाई के लिए आपको बाहमी मोहब्बत और रब्त को कायम करना पड़ेगा, लेकिन साकी कौसर से अपनी लौ लगाने के वास्ते आवाज़ बुलंद कीजिए, समातों को जगाइए। असद अय्यूब नात पढ़ेंगे। लम यादे नज़ीरों का फे नजर मिसले तो ना शुद पैदा जाना, जग राज को ताज तोरे सर सो है तुझको शहे दो सारा जाना। अनफियत शो व सखा का तो एगे सोए पाके अब रे करम बरसन हारे रेम झिम रेम झ दो बूंद इधर भी गिरा जाना। बस खामे खामे नवाए रजा ना ये तर्ज मेरी ना ये रंग मेरा, इरशाद आहे बानातिक था ना चारे स राह पड़ा जाना। लम्याती नजीरों कफी नजर मिसले तो ना शुद पैदा जाना। सुबह बदा मिन طالعته والليل دجى الصبح بدا من طالعته والليل دجى। रमजान रुखसत होगा, अहले ईमान फर्जंदान इस्लाम यकीनन दुखी होंगे, न जाने फिर कभी ये मौका हमें मैसर आता है। इस माह मुबारक में जितना कुछ हम समेट सकें अपने दामन में वो बजा, लेकिन फिर भी कोई ना कोई ऐसा कलक दिल में रह जाता है कि कोई कमी और कजी रह गई है। वो दुख का आलम होता है जब ये रुखसत हो रहा होता है। इसकी रुखसती के बाद की जो ज़िंदगी है, यानी अगले रमज़ान से कबल का जो अरसा है, उसमें हमारे पास असरात क्या होने चाहिए और दरअसल माह मुबारक के असरात उमूमी तौर पर हैं क्या? बहुत खूबसूरत सवाल है आपका, और जाहिर सी बात है कि इसका जब तक हमें असर नहीं मिलेगा तो दीन की जो इबादत है ना, वो सिर्फ झुकने खड़े होने और अपने आप को थकाने का नाम नहीं है। वाह वाह, ये मुशक्कत नहीं है, ये मुशक्कत नहीं है, ये थकाना नहीं है। ये बज़ाहिर तो ऐसा नज़र आता है कि फिज़िकल प्रैक्टिस है, लेकिन दर हकीकत ये आपकी रूहानी तरक्की का ज़रिया है। क्या बात, ये आपको आपके खालिक के करीब कर रहा है। कि फिज़िकल प्रैक्टिसेस बज़ाहिर हमें नज़र आती हैं, लेकिन इसका सारा का सारा असर हमारी रूह पर पड़ता है, रूहानियत पर पड़ता है, और हमारे अपने खुदा के साथ, रब के साथ ताल्लुक़ पर पड़ता है। रमज़ान में आखिर अलग है क्या? देखें, वही सुबह, वही शाम, वही रात, बिल्कुल सब कुछ वैसे ही तो है, सब कुछ वैसे ही नॉर्मल है। मतलब 11 महीने जैसे वैसे ही 12वां महीना है, और कुछ लोगों के लिए हकीकतन ऐसा ही है, वो कोई खास तवज्जो नहीं दे पा रहे। इसमें फ़र्क क्या है? इसमें फ़र्क सिर्फ ये कि रहमत के दरवाजे खुल गए और जहन्नुम के दरवाजे बंद हो गए। नेकी पर
नफिल का सवाब फ़र्ज़ के बराबर कर दिया और फ़र्ज़ का सवाब 70 फ़र्ज़ों के बराबर कर दिया। रात का क़याम अल्लाह को पसंद है, दिन के रोज़ेदार की खुशबू अल्लाह को मुश्क की खुशबू से ज़्यादा पसंद है। जो उसके मुँह से महक आती है ना खाने और ना पीने के सबब से, वो अल्लाह को मुश्क से बेहतर लगती है। यानी सामने वाला बंदा अगर आपके मुँह की बू से अपना चेहरा मोड़ता है तो उससे खफा ना हो, रब तो आपकी तरफ मुतवज्जे है ना। आपकी खुशबू, आपके मुँह की बू मुश्क की खुशबू से ज़्यादा उसे पसंद आ रही है। अब ये सब क्यों है? फरमा इस महीने की जो खास चीज है ना वो है रोजा। यानी सुबह से लेकर शाम तक जो आप फास्टिंग कर रहे हैं, यानी सुबह तुलू आफ्ताब से पहले खाना खाया था और अब गुरूब आफ्ताब तक आप ना कुछ खा रहे हैं ना पी रहे हैं, बल्कि नफसानी ख्वाहिशात पे कंट्रोल कर रहे हैं। ये इस रमजान की सबसे बड़ी सौगात है। और इस सौगात का असर क्या है? फरमा लअल्लकुम तत्तकून। ये रोजा हमने अल्लाह ताला को, तुम्हारे भूखे रहने से कोई फर्क नहीं पड़ता, तुम नहीं खाओ ना पूरे 12 महीने नहीं खाओ, अल्लाह सुभान व तआला को इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। हाँ, इस भूखा रखने का खास मकसद है। अगर उस मकसद के तहत भूखे रहते हो तो बहुत अच्छी बात है। वो क्या है? फरमा लअल्लकुम तत्तकून, तुम्हें परहेजगारी जो है ना वो हासिल हो जाए, तकवा हासिल हो जाए। तकवा क्या है? तकवा यह है कि बंदे का ये तस्वुर जम जाए कि कोई देखे या ना देखे मेरा रब मुझे देख रहा है, कोई मेरे करीब हो या ना हो मेरा रब मेरे करीब है और मैं उससे करीब हूँ। ये कैफियत जब पैदा हो जाती है तो फिर रमज़ान में बंदे को एहसास होता है कि मैं हलाल पी नहीं रहा, हलाल खा नहीं रहा। क्यों? क्योंकि मेरा यकीन है कि मेरा रब मुझे देख रहा है, कोई नहीं देख रहा मगर मेरा रब देख रहा है। बस ये प्रैक्टिस मुझे करवाना है, जिस रब की मोहब्बत में मैंने सुबह से लेकर शाम तक हलाल को छोड़ा, उसी रब की मोहब्बत में जिंदगी भर के लिए हराम को छोड़ता। क्या बात है मुफ्ती साहब, रियाकारी से आरी, रियाकारी से आरी इबादत है। राज है बंदे और बंदा नवाज के दरमियान में। यानी आप किसी भी इबादत के उनवान से रियाकारी के ज़िम्न में शुमार किए जा सकते हैं, लेकिन ये रोज़ा है वाहिद इबादत जो सिर्फ रब और बंदे के दरमियान में राज है। इस राज को कायम करते हुए जिस एक प्रैक्टिस से इंसान गुजरता है उसका उसकी बाकी मानदा हयात पर बड़ा गहरा असर होता है और उसी असर के मातहत उसकी ज़िंदगी में बेहतरी और उसमें भलाई आ जाती है। मैं जानना चाहूँगा मुफ्ती साहब कि अगर इसी तर्ज पर हम रमज़ान के इस मुबारक महीने से जो सबक ले रहे हैं वो हमारी ज़िंदगियों में ऐसे पैवस्त हो जाए कि हम वाक़ेतन जिस तरह हलाल को तर्क करते हैं रब ताला की खुशनुदी के लिए, तो हम कम से कम बाकी मानदा अरसे में हराम को तर्क कर दें, तो गोया वाकई माशरा जो है वो बेहतरी की जानिब बढ़ेगा। तो आप क्या समझते हैं कि क्या ये एक रमज़ान का महीना पूरे साल की प्रैक्टिस के बाद दोबारा इसी सबब से आता है कि अल्लाह वाकिफ़ है कि इंसान को बार बार याद दहानी करवानी है? बहुत अहम बात है। देखें, अल्लाह सुबहाना व ताला चूँकि हमारा खालिक है ना, तो वो हमें हमसे ज़्यादा बेहतर जानता है, बल्कि किसी भी से ज़्यादा बेहतर अगर हमें कोई जानता है तो हमारा रब जानता है। और उसने जो कुछ हमारे लिए भेजा अपने नबियों के ज़रिए से, जो कुछ हमको अता किया है वो सिर्फ और सिर्फ हमारी प्रैक्टिस और खलीफतुल्लाह होने की हैसियत से हमारा मकाम हमको बताना है। अल्लाह, ये माह रमज़ान शरीफ का 11 महीनों के बाद आना, ये दर हकीकत उस प्रैक्टिस को ताज़ा करना है। देखें, जब एक सिपाही एनरोल होता है, फौज में जाता है, तो उसकी मश्क होती है, प्रैक्टिस होती है, उसको एक्सरसाइज करनी पड़ती है। और जब वो पास आउट होता है तो इसका मतलब नहीं कि वो एक्सरसाइज छोड़ दे, वो रिवीजन रहता है और उसे बार बार वो एक्सरसाइज करवाई जाती है, उसको याद दहानी करवाई जाती है कि तुम सोल्जर हो, तुम सिपाही हो, तुम्हें हर वक्त तैयार रहना है और तुम्हें हर वक्त इस मश्क से गुजरना होगा। बल्कि जितने आला दर्जे पे जाओगे मश्क उतनी ही ज्यादा सख्त होती चली जाएगी। तो यही कैफियत एक मुसलमान की जिंदगी में है कि आप ऑन ड्यूटी हैं हर वक्त, आप हर वक्त के लिए मुसलमान हैं। सिर्फ मुसल्ले के मुसलमान नहीं है, सिर्फ मदरसे के मुसलमान नहीं है, सिर्फ मस्जिद के मुसलमान नहीं है, सिर्फ टोपी पहनते वक्त मुसलमान नहीं है। आप अपने किरदार में, इखलाक में, गुफ्तार में, खलवत में, जलवत में, हर लहजा मुसलमान है आप। और हर लम्हा आपको इस मश्क के साथ रहना है कि कोई देखे या ना देख रहे मेरा रब मुझे देख। क्या बात है मुफ्ती साहब, बेशक जो दीन आज हम तक पहुँचा वो दाहने मुबारक के हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिवा कुछ भी नहीं। तो चलिए उनकी बारगाह में चलते हैं। हमारी बदनसीबी, हम उनके दौर में नहीं थे, हम इस दौर में हैं, लेकिन हम याद तो ऐसे ही कर सकते हैं कि हमारी निदा, हमारी सदा, हमारी आवाज़ उन तक पहुँचे और उन्हें ये मालूम हो कि हम उशाक हैं उसके जिसका आशिक खुला है।
असद अय्यूब। जा जिंदगी मदीने से जो के हवा के ला, जा जिंदगी मदीने से जो के हवा के ला, जा जिंदगी मदीने से जो के हवा के ला, शायद हुजूर हमसे खफा है मना के ला, शायद हुजूर हमसे खफा है मना के ला। माशाल्लाह, आज आगाज़ी सहर इख्तिताम नहीं हो रहा बल्कि एक पड़ाव और की जानिब बढ़ रहा है। बहुत बहुत शुक्रिया अपने मेज़बान आगा शिराज़ी को, इजाज़त दीजिए, फिर इंशाल्लाह मुलाकात होगी। अल्लाह हाफिज़। الصبح بدا من طالعته والليل دجى من وفرته هي نور سهر چهره سے تیرے और शब की रौनक ज़ुल्फ़ों